औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों आज माशाल्लाह बकरियां आई है मेरे पास गब्बन तैयारी पे, बच्चे वाली पटेरी हर क्वालिटी की जानवर लाया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और बच्चों की जोड़ी भी एक दो लाया हूँ। किसी दोस्त को चाहिए तो ज़रूर रब्ता करें, नंबर स्क्रीन पर लिखा होगा। शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करें। वीडियो पूरी देखें, अच्छी अच्छी बातें होंगी। और फराटियों से बचें, जिससे भी लें तसल्ली करके लें, जान पहचान वीडियो कॉल पर जानवर देखें अगले बंदे के पास जानवर है या नहीं है। अगर अगले पास कोई वीडियो पे देख लो, अगर मौजूद होगा तो उसको टोकन बयाना लगा दो, भाई ये बयाना लगा दिया मैंने, ठीक है। अभी आप जानवर जब मेरा का उधर रेलवे स्टेशन पे लेके जाओगे या बस के स्टॉप पे लेके जाओगे, फिर हमें दिखाओ भाई वहाँ पे मैं पहुँच गया हूँ, फिर पैसे आप लगाएं अगले बंदे को, फिर इससे पहले पैसे मत लगाएं। और दूसरी बात यह है कि वीडियो कॉल पर ज़रूर देखें जानवर अगले के पास है या नहीं है। तो शुरू करते हैं। और दोस्तों ये देखें जानवर सारे खा रहे हैं, ये माशाल्लाह सारे जानवर खा रहे हैं आपके सामने। देखें दोस्तों, आपके पास आएंगे अल्लाह के हुक्म से, आप भी तसल्ली करके खिला पिला के जिससे भी लेते हो जानवर को बोलो भाई अपने साथ घास भी ले आओ और दाना भी ले आओ, ठीक है। वो जब दाना और घास खाए उसको पैसे दे दो भाई, ठीक है। अगर नहीं खाता है, सुस्त होता है, चला फिरा के पागल बकरे का सर में मारें, अगर पागल होगा तो वो चिल्लाएगा, तो वो भी तसल्ली करके लेना। आजकल कुर्बानी का टाइम आ रहा है, कुर्बानी बकरों में बहुत पागलपन वाले बकरे आते हैं, तो उनसे होशियार रहना। और दोस्तों आज एक कालो बकरों का जोड़ा लाया हूँ, किसी दोस्त को चाहिए, देखते हैं किसके नसीब में ऐसे जानवर लाया हूँ। बकरा बीडर ऐसा लाया हूँ, देखने वाले देखेंगे इंशाल्लाह। जी दोस्तों, सबसे पहले अपना नंबर बताऊंगा 0315 24 91 432। एक दूसरा नंबर भी है यूफ़ोन, अगर मेरा जोंग का नहीं लगता तो यूफ़ोन का 0330 31 29 735। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे पास एक नासी कामोरी बकरी आई है, जिसका पेट आपके सामने 24 घंटा इंशाल्लाह, यही पेट ना रहा डबल पैसा भर के दूंगा। एब नुक्स हो गया मेरी डबल पैसा गारंटी है मेरी, मगर गबन की मेरी गारंटी है। बीमारी अल्लाह ताला एक अचानक से लाता है, वो अलग बात है, मगर मैं आप लोगों को खिला पिला के दूंगा, तसल्ली करके दूंगा। दोस्तों रेट एक ही होगा, रक्शे का किराया अलग से लगेगा। मैं रक्शे का किराया लगा के फिर नहीं बोलता हूँ, रक्शे का बिगर अब बताता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों रेट इसका एक ही होगा, इसका ना लाख है, ना 1,10,000, ना 90,000, सिर्फ और सिर्फ 70,000 बिल्कुल तैयारी पे। नासी कामोरी काफ़ी दोस्तों ने ऑर्डर किया हुआ है, नासी कामोरी लाएँ तो अल्हम्दुलिल्लाह आए हुए हैं। अगर पंजाब के दोस्त लेंगे तो 2,000 रुपये कार्गो लगेगा, मगर वहाँ का रक्शे का किराया मैं नहीं लेता हूँ। वहाँ का 1500 रुपये रेलवे स्टेशन का लगता है किराया रक्शे का, मगर वहाँ का मेरा नहीं लेता हूँ। सिर्फ 2,000 रुपये जानवर का किराया लगेगा। 70,000 में किसी दोस्त को चाहिए, दांतों में मेरे ख्याल से 6 पे आ गई है, मैं फिर भी तसल्ली करा दूँगा, दिखाना मेरा काम है। ये देखें दोस्तों 6 पे आ रही है। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 70,000 में बिल्कुल। अगर 2 बच्चे भी आ गए तो इंशाल्लाह आपके पैसे ज़ाया नहीं है दोस्तों, इंशाल्लाह आपके पैसे वसूल हो जाएंगे 2 बच्चों से। इधर घुमा, इधर दगा, इधर चलाएं। और इंशाल्लाह चाल भी देखें आपके सामने, दुम की उठान देखें, गर्दन की ऊंचाई देखें, लंबाई देखें, पेट और कानों की पट्टियाँ, किसी चीज़ का 1 रुपये का भी नुक्स नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल क्लियर चीज़ है। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये देखें खाली बकरी की ये माशाल्लाह लेंस देखें और लंबाई देखें, कानों की पट्टियाँ देखें। चड्डा भी बिल्कुल एक होता है ना टूटा हुआ, पीछे से टूटा हुआ चड्डा होता है, वो कहानी नहीं है दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल बैठा हुआ चड्डा है, ऊपर जोड़ देखें माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 70,000 रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। तो माल ज़्यादा है, वीडियो कम बना रहा हूँ दोस्तों। और जिसको भी चाहिए स्क्रीनशॉट कर, काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई वीडियो भेज दें, तो वीडियो यूट्यूब में नहीं बनती है दोस्तों, चैनल पे असल में जो एक साथ लगा देता हूँ, तो इसकी स्क्रीनशॉट कर देना इंशाल्लाह, फिर आपको मैं इसकी वीडियो भेज दूँगा। तो दोस्तों आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो भी दिखा देता हूँ। मगर दोस्तों चीज़ का कदर करें, अल्लाह के हुक्म से जो भी लेगा, मेरा ज़बान है सिर्फ बच्चों के पैसे इंशाल्लाह, ये मेरा आपसे ज़बान है इंशाल्लाह। ऐसा चीज़ नसीब वालों को नसीब होता है। दोस्तों देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, आप समझोगे ये खाली पट है, मगर नहीं दोस्तों, ये 1 नंबर पटेरी है, मगर ये बिल्कुल तैयारी पे है। और माशाल्लाह बच्चा भी पहला दे रही है, बिल्कुल पहला बच्चा दे रही, 2 दांत पुरानी है वाली। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। ज़रा इसका चड्डा भी दिखा देता हूँ, ज़रा चड्डा देखें, बिल्कुल तैयारी पे है। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, दांत खोले ज़रा, 2 दांत दोस्तों, 2 दांत। ये होती है चीज़। कानों की पट्टियाँ देखें, गर्दन की ऊंचाई, कलर देखें, असल जेनियल कलर में माशाल्लाह दोस्तों पटेरी में, जो जिसका जेनियल कलर होता है पटेरी में। दोस्तों रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। 50,000
50,000 में अगर ये यकीन करो दोस्तों, बड़ी बात से तौबा है, तकबर से तौबा है। अगर ये खाली पट जो है ना सिंध के अंदर आप जाओगे, आपको 80,000 से कम नहीं मिलेगी। मगर मैं आपको गब्बन गारंटी के साथ तैयारी वाली, जिसका 15-20 दिन की कहानी है, वो आपको मैं 50,000 में दे रहा हूँ। मगर रक्शे का किराया अलग लगेगा, कार्गो का किराया अलग लगेगा। दोस्तों किसी दोस्त को चाहिए, अगर पंजाब दोस्त तो पेशावर, स्वाद, जहाँ भी जाएगी सिर्फ 2,000 रुपये किराया लगेगा, वो रेल का लगेगा। तो किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें, देर मत करें। जो पहले कॉल करेगा दोस्तों उसके नसीब में। और ऐसी चीज़ें लाने वाले को भी सलाम, बेचने वाले को भी सलाम, और लेने वाले को भी सलाम दोस्तों। और एक दोस्त काफ़ी दोस्त, एक वीडियो में एक बंदा मुझे कमेंट कर रहा है कि चोर चोर से, पता नहीं उसके घर से मैंने कौन सा ढाका लगाया है जो मुझे वो चोर चोर बोल रहा है। अगर उसको मेरा नंबर दिया हुआ है, कोई मसला है तो मेरे सामने आके बात करें। ये पीठ पीछे बातें जो है ना चोर लोग करते हैं, आप मत दो तो सामने आके बात करो। खुद को सैयद बोलते हो और पीछे कमेंट करते हो, आपको कोई तकलीफ है मेरे सामने आके बात करें। नंबर दिया हुआ है, सब कुछ बात कर सकते हैं। मगर ये जो लिखा छुपी वाला काम करते हैं वो मत करें। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए। क्योंकि क्यों जलते हो यार हमारे सच्चाई के ऊपर, क्यों जलते हो? लोग जलते हैं हमारी सच्चाई को, क्योंकि हम सच्चाई पे काम करते हैं, इसलिए लोग जलते हैं। तो हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीठ पीछे लोगों ने बातें की है, तो हमारी क्या औकात है, समझे? तो जिन बातों को छोड़ दो। लेने वाले लेते रहते हैं, और ऐसे पीठ पीछे बातें करने वाले हो तो करते रहते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता करें। जी दोस्तों, देखें माशाल्लाह, खूबसूरती देखें, बकरी का पेड़ देखें, वजन देखें, 24 घंटे इसी तरह इसी कंडीशन में होगी। अल्लाह के हुक्म से 3 दिन अपने पास रखें, उसके बाद मुझे पैसे दे दें। भाई अख्तर भाई आप पैसे ले जाएं, मुझे पहले पैसे नहीं चाहिए, मैं बाद में पैसे लेता हूँ। पहले चीज़ का गारंटी करें, तसल्ली करें, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल तैयारी पे आपके कलर आपके सामने है, गर्दन की ऊंचाई और पेट का वजन दिखाता हूँ। 24 घंटे अगर ये पेट ना रहा, डबल पैसा और पैसे इन बकरी के नहीं लूँगा दोस्तों। रेट एक ही होगा, 70,000 रुपये दोस्तों। 70,000 में गारंटी वाली चीज़ है आपको इंशाल्लाह। और दूसरी बात यह कि मेरा ये उसूल है, आपको चीज़ समझ में आए तो मेरे चीज़ के पैसे दे दो, आपको चीज़ समझ में नहीं आए तो जिस रक्शे में वो जानवर आते हैं उस रक्शे का किराया दे दो और चीज़ मेरी वापस करा दो। ये मेरा उसूल है। उसके बाद भी लोग गिला शिकवा पता नहीं क्यों करते हैं। ये पीछे आप लोगों ने मेरे से जानवर भी नहीं लिया है, फिर भी पीठ पीछे आप लोग हमें गिला शिकवा देते हो। किसी के कहने पे, किसी के कहने पे ऐसा मत करें खुदा के वास्ते, क्योंकि मैंने आपको कोई कसूर तो नहीं किया जो आप लोग इसी गलत कमेंट करते हैं और बातें करते हो। अगर आपको कोई तकलीफ़ मेरे से है तो आप मेरा नंबर दिया हुआ है, रब्ता करें, मेरे सामने आके बैठ के बात करें, भाई क्या तकलीफ़ आपको। और पीछे ऐसे पीठ पीछे वाला काम मत करो, वो तो किन का काम होता है आप लोगों को पता भी होता है। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 70,000 किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। दांत खोल के दिखा देता हूँ उसका, ज़रा दांत खोले। ये देखें दोस्तों, बिल्कुल ये कुछ खाया हुआ है, ये देखें दोस्तों, बिल्कुल जवान है माशाल्लाह। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो भी दिखा देता हूँ। जाना है कहीं भी नहीं है, आज तो मज़ा आएगा, आज तो वीडियो में मज़ा आएगा इंशाल्लाह। और दूसरी बात है दोस्तों, मैंने हैदराबाद की वीडियो इसलिए नहीं बनाई, गर्मी बहुत ज़्यादा थी और माल ख़रीदते वक्त हमें बहुत परेशान हुई थी, तो इसकी वजह से वीडियो नहीं बनी। जी दोस्तों, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो माशाल्लाह आज मेरे पास एक भीड़र आया है जिसका जवाब नहीं है, और इसके साथ एक बकरी आई है, वो भी देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। लाने वाले को चैलेंज, लाने वाले को सलाम, और बेचने वाले को भी सलाम, लेने वाले को भी सलाम। ऐसा चीज़ कोई लाए, डुप्लीकेट तो बहुत निकालते हैं दोस्तों, ऐसा असल लाने वाले को सलाम करूँगा। कोई डब्बा कोई वाइट नज़र नहीं आ रहा है, पूरा काला। और बकरी देखें माशाल्लाह दोस्तों, एक ही मालिक से मैंने लिए, और बच्चा जो ये 2 दांत है माशाल्लाह, अभी 2 दांत बकरा है माशाल्लाह। और इसका कलर देखें, इसका नकोड़ देखें, ये देखें दोस्तों, और बकरी का कलर देखें दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए, दोनों रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं। इधर चलें, दोनों को जाने दे, इधर एक ही रेट होगा दोस्तों, 1.5 लाख रुपया। 1.5 लाख रुपये में एक ही रेट होगा। किसी दोस्त को चाहिए, दोनों के लिए रब्ता करें, दोनों का 1.5 लाख रुपया, रेट एक ही होगा। अलग से कोई लेगा तो 85,000 रुपये का बकरा है और 65,000 रुपये की बकरी है दोस्तों। 85,000 रुपये का बकरा होगा दोस्तों, ठीक है, और 65,000 रुपये की बकरी होगी। दोनों को इकट्ठे लेगा तो 1.5 लाख रुपये का जोड़ा है दोस्तों। बिल्कुल तैयारी पे। बकरी का दांत खोले ज़रा, ये देखें दोस्तों, बिल्कुल जवान माशाल्लाह। और बकरी के दांत दिखाएं ज़रा, ये देखें दोस्तों, 2 दांत बकरा है माशाल्लाह। का कलर देखें, कद देखें, अभी तो बच्चा है दोस्तों, ये 2 दांत हुआ है अभी। कलर देखें, एक धब्बा भी वाइट नहीं है माशाल्लाह, पूरा ब्लैक है दोस्तों। देखें कहीं से भी ब्लैक नज़र, वाइट नज़र नहीं आ रहा है दोस्तों। ज़रा घुमा कैसे ले आए,
अब इधर घूमें, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। ले जाके किसी दोस्त को चाहिए, दोनों का दोस्तों रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगा। 1.5 लाख रुपए अलग से कोई लेगा तो बकरी 65,000 रुपये की, बकरा जो ये वो 85,000 रुपये का है दोस्तों। लाने वाले को चैलेंज करूंगा अगर कोई ऐसा चीज़ लाए। ये देखें दोस्तों पूरा ब्लैक है दोस्तों, और उसके पगड़ी देखें, इसके नक्कुड़ देखें ज़रा, ये देखें झालर देखें। अभी तो दोस्तों बच्चा है, तो 4 दांत के बाद उठेगा। ज़रा बकरी को अलग से कर, अलग अलग करके चलाए। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह के हुक्म से लाने वाले को चैलेंज है दोस्तों, लाने वाले को चैलेंज है दोस्तों, लाने वाले को चैलेंज। छोड़ छोड़ बकरी को छोड़। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरती खाली देखें दोस्तों, देखें दोस्तों, देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। तो जाने दे, इधर जाने दे। दोनों का 1.5 लाख रुपए। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें दोस्तों, जाने दे। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, ये देखें खाली कद देखें माशाल्लाह बकरे का। लाने वाले को सलाम है दोस्तों। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह आज मेरे पास एक पटेरी बकरी आई है, लंबी चौड़ी, जिसके बच्चे भी लाजवाब, बकरी भी लाजवाब। बकरी का कद देखें, बच्चे नीचे छोड़ें। ये देखें, ये वाला नर है, वो परला वाला मादी है दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, बच्चे खाली देखें। यकीन करो बड़ी बात से तौबा है दोस्तों, ये 2-3 महीने के बाद ये बच्चों के पैसे हैं आपके। ये वाला नर है माशाल्लाह, देखें परली वाली मादी है। ये देखें बकरी का कद देखें माशाल्लाह, लंबाई देखें। दांतों में 6 है दोस्तों बकरी, फिर भी दांत दिखा दूंगा, तसल्ली कर लेना। क्योंकि दांत दिखा, अख्तर गोट फार्म दांत दिखाएगा बकरियों के, तसल्ली कराएगा, जो होगा वो आपको बताएगा। छोटा बड़ा नुक्स बताऊंगा, क्योंकि मैं ईमानदारी से काम करता हूँ, इसलिए लोगों को जलन होती है दोस्तों, पीठ पीछे कमेंट करते हैं, ये करते हैं। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह छोटा बड़ा नुक्स बताता हूँ, वो मैं गलत करता हूँ शायद, जो मुझे कमेंट करते हैं लोग। ये देखें दोस्तों, रेट दोस्तों एक ही होगा, 65,000 रुपया। 65,000 होगा, किसी दोस्त को चाहिए। अच्छा, पेशावर, पंजाब, स्वात, पंजाब के कोने कोने में जहाँ पे ट्रेन में जाएगा उनको 70,000 में पड़ेगी। कराची वालों के लिए 65,000। दांत के ज़रा थन दिखाएं, ये दांत देखें दोस्तों, 6 दांत है दोस्तों। ये देखें, ये चड्डा है इसका दोस्तों माशाल्लाह। चड्डा देखें टूटा हुआ, एक टूटा हुआ था पीछे से, बिल्कुल जोड़ बराबर है दोस्तों। बच्चे ज़रा एक दफ़ा दोबारा दिखाएं दोस्तों को। ये वाला नर है दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें इसका कलर देखें, ओरिजिनल पटेरी में दोस्तों इसका। ये वाली मादी है दोस्तों। अच्छा, बच्चे छोड़ें, बकरी को आगे छोड़ें, हाथ नहीं रखें, बकरी को खुला छोड़ें। ये देखें दोस्तों, खुद पी रहे हैं। देखो दोस्तों, हमने हाथ बात नहीं रखा, बिल्कुल तसल्ली। बकरी खुद बच्चों को दूध पिला रही है दोस्तों, देखें। आटे दूर हो जाए। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 65,000 में किसी दोस्त को चाहिए, रब्ता कर सकते हैं अख्तर भाई से। नंबर दिया हुआ है दोस्तों, स्क्रीन पर लिखा हुआ है। किसी दोस्त को जो भी चीज़ मारनी, जो भी चीज़ चाहिए, बकरी चाहिए, बकरा चाहिए, बच्चा चाहिए, छोटा चाहिए, जो भी चाहिए, स्क्रीन शॉट करके बता दे अख्तर भाई, ये भिजवा दो। चीज़ समझ में आए पैसे दे दो, वरना उसी रक्शे का किराया दे दो। इससे बात और मैं क्या बोलूँ दोस्तों, और आप लोगों के लिए क्या करूँ। फिर भी 1-2 बंदे से मुझे कोई तकलीफ़ नहीं पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर को चाहने वाले बहुत हैं, बहुत चाहने वाले हैं दोस्तों। आप लोगों की मोहब्बत है, आप लोगों का सपोर्ट है। 1-2 बंदे के कमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर को पूरी दुनिया, मदीने से दुआएं आती हैं, मदीने वाले सरकार से दुआएं आती हैं, तो फिर हमें क्या, हमारी कश्ती का कौन पुकारेगा। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 65,000। किसी दोस्त को चाहिए, रब्ता कर सकते हैं। जी दोस्तों, तो एक कपली बकरी मेरे पास आई है, बिल्कुल तैयारी पे, मगर बकरी का चड्डा भी माशाल्लाह लाजवाब है, बकरी का वज़न भी लाजवाब है। बकरी का चड्डा ज़रा दिखाएं दोस्तों को। ये देखें दोस्तों, ये बकरी और भी चड्डा बनाएगी दोस्तों, आपका दिल खुश हो जाएगा। मगर सिर्फ ये बात है दोस्तों, बकरी दांतों में पूरी है, दांतों में पूरी है बकरी। बकरी 2 बच्चे अगर आपके आ गए, दूध का दूध, बच्चे के बच्चे आ गए, बकरी आप यकीन करो बच्चे ही पैसे पूरा करेंगे आपके इंशाल्लाह। ये बकरी का ज़रा दांत खोल के दिखाए दोस्तों को, तसल्ली। अख्तर गोट फार्म आपको हर चीज़ बताएगा अल्हम्दुलिल्लाह, जो चीज़ होगी वो आपको बताएंगे। दांतों में दोस्तों ये पूरी है बकरी, ठीक है, बताना फ़र्ज हो रहा है।
ये देखें दोस्तों, रेट भी आप सुनोगे हैरान हो जाओगे दोस्तों। इंशाल्लाह आपको पड़ेगी दोस्तों 47,000 रुपये की। 47,000 में पड़ेगी। बकान से छोड़ो, 47,000 में अगर 2 बच्चे भी आपके पास VIP आ गए तो दोस्तों बकरी आपको फ्री है। और आपको 1.5 किलो 1.25 किलो एक टाइम का दूध भी दे सकती है ये बकरी, एक टाइम का। ये मेरा गारंटी आपके साथ। ये बकरी इतना दूध देगा आपकी सोच से भी ज़्यादा, क्योंकि ये पुराना बकरी है, ये दूध में अच्छा होगा। सिर्फ और सिर्फ 47,000 रेट एक ही होगा, कमी बेशी 1000 की भी दोस्तों नहीं होगी। अगर मैं आपको बोलूँ भाई 55,000 ले लो, किराया छोड़ दो, मैं छोड़ दूंगा, वो गलत बात है। सिर्फ और सिर्फ 47,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। आइए देखते हैं दोस्तों और क्या जी। दोस्तों तो एक 2 बच्चे वाली बकरी मेरे पास दूसरी भी आ गई है। देखें माशाल्लाह, इसके साथ 2 बच्चे हैं VIP, मगर इसके साथ दोनों मादी। ज़रा बच्चे उधर रखें पेड़ में। बकरी का चड्डा देखें और बच्चे देखें माशाल्लाह। बच्चे छोड़ नीचे। ये देखें दोस्तों, दोनों मादी बच्ची है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, हमने कोई पकड़ा नहीं है। देखें ये दोस्तों, ये दूध खुद पी रहे हैं, हम लोग बिल्कुल दूर खड़े हैं दोस्तों। देखें माशाल्लाह, दोनों बच्चे इसके साथ मादी हैं। एक फौजी कलर में आया हुआ है और एक दूध पटेरी में आया है दोस्तों। माशाल्लाह इसका रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। 50,000 रेट एक ही होगा दोस्तों। काफ़ी जोर बोलेंगे 2,000 3,000 कम कर दो, मगर बच्चे छोड़ नीचे। ये देखें दोस्तों, कलर देखें बच्चों का खाली माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 50,000 दर का जो चड्डा तो दिखाए दोस्तों को, दिल खुश करें। क्या चड्डा है ये देखें दोस्तों। ये देखें नरमी देखें ज़रा। ये देखें दोस्तों, रेशम है, रेशम बिल्कुल। दांत खोलें। ये देखें दोस्तों, ये देखें। अच्छा रेट दोस्तों एक ही है। कराची वालों के लिए 50,000, पंजाब वालों, स्वात, पेशावर, जहाँ भी अगर ट्रेन में जाएगी वहाँ पे 55,000 रुपया, अगर बस में जाएगी 55,000, क्योंकि किराया बहुत लगता है। स्वात का तो दोस्तों एक बकरी का हम लोगों से लेते हैं 3,000 रुपया, एक बकरी का 3,000 रुपये लेते हैं। क्वाट का भी 3,000 रुपये एक जानवर का लेते हैं। किसी दोस्त को चाहिए तो 50,000 रुपये का दोस्तों। ये देखें दोस्तों, एक दफ़ा इधर से घुमें। क्वाड का दोस्तों लेते हैं एक जानवर का 3,000 रुपये, स्वात का भी एक जानवर का 3,000 रुपये, और पंजाब के कोने कोने पे 2,000 रुपये एक जानवर का। चाहे एक दिन का हो, चाहे 1 साल का हो, चाहे 1 महीने का हो, सिर्फ एक जानवर का 2,000 रुपये। छोड़ दे, कान से छोड़ें, कान से छोड़ें। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 50,000 जी। दोस्तों आज मेरे पास एक बकरी आई है कमांडो कलर। देखें दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे माशाल्लाह। इसका खाली कलर देखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने क्या खूबसूरती बनाई है। और दूसरी बात दोस्तों, ये बिल्कुल तैयारी पे माशाल्लाह, ये बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। तकरीबन 20 दिन निकालेगी, बच्चे देने में चड्डा कंप्लीट आ गया है। बस इंशाल्लाह और भी मजीद बनाएगी दोस्तों, मगर मुंडी है, मुंडी बकरी आती है कम है दोस्तों, बेगर सिंह वाली। कहाँ से छोड़े थे बकौस। ये देखें दोस्तों, इसका खूबसूरती देखें खाली माशाल्लाह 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 दोस्तों। कलर खाली देखें दोस्तों, कलर ऐसा। लाने वाले को सलाम, बेचने वाले को सलाम, लेने वाले को भी सलाम दोस्तों। अच्छा रेट दोस्तों उसका एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। एक ही रेट 50,000, 1,000 का लोड भी कम नहीं होगा दोस्तों। काफ़ी दोस्त बोलते हैं कमी भी, क्योंकि दोस्तों हम लोग 2-3 हज़ार रुपये रख के बताते हैं। ज़्यादा लंबा चौड़ा हिसाब किताब हमारे पास तो नहीं है। अगर ऐसा हिसाब किताब होता हम भी मील मालिक होते। और तो सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। बहुत खूबसूरत बकरी आई हुई है मेरे पास। अभी तो पीछे माल और भी दोस्तों है, वीडियो जाना कहीं भी नहीं, वीडियो पूरी देखें। जुमेरात वाली वीडियो आपको पता है धमाका होती है हमारी। तो इंशाल्लाह रब्ता करो। मेरे फॉलोवर जो है मेरा इंतज़ार करें, कुर्बानी के बकरे मेरे पास आते रहेंगे। अभी काफ़ी दोस्त बकरियों का शौक़ करते हैं, पता अख्तर भाई बकरियाँ फिलहाल लाएँ हमारे लिए, तो बकरियाँ लाएँगे। तकरीबन 15 दिन जो ही रह जाएंगे तो फिर कुर्बानी के बकरे। मेरे फॉलोअर जो भी हैं वो आसरा करें, बकरे मेरे पास एक से एक आएंगे और वारे में दे दूंगा। टेंशन बिल्कुल नहीं उठाएं। ये नहीं बोले भाई आखिर में नहीं मिलेंगे, मिलेंगे। मैं हूँ तो टेंशन नहीं करो। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको बकरे इंशाअल्लाह मिलेंगे दोस्तों। दांत खोलें। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह खूबसूरती खाली देखें, दांतों की खाली खूबसूरती देखें दोस्तों। दांत तो 6 है माशाल्लाह। और जिस्म देखें दोस्तों, इसमें हड्डी बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है। देखें जैसा कोई खस्सी बकरा है दोस्तों, यकीन करो ऐसा है जैसा खस्सी बकरा है। अच्छा दूसरी बात, इधर घुमाएं, इधर साइड घुमाएं। इसका चड्डा पीछे से दिखाएं। एक होता है ना टूटा हुआ चड्डा, वो चीज़ नहीं है दोस्तों। मैं देख कर लाता हूँ, एक एक करके ढूंढ के लाता हूँ दोस्तों। आप लोगों की मोहब्बत में बाहर निकाल। जलने वालों को जलने दो,
भले पीठ पीछे बातें करें दोस्तों। छोड़ का आता। ये देखें दोस्तों, घुमाए साइड पे, हाँ तो घुमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 50,000। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। जी दोस्तों, तो ये बकरी मैंने कल ली थी गब्बन मंडी से। तो आज सुबह हम लोग भाड़े में आए तो माशाल्लाह इसके साथ ये बच्चा को घूम रहा है नीचे। पटेरा बच्चा दिया है नर। इसका चड्डा दिखा जरा, बकरी बाहर निकाले। ये दोस्तों देखे मेल भी अभी तक लगे हुए, मेल भी नहीं हटे। ये देखो नर बच्चा दिया, दांत खोल के दिखाए ज़रा। और भी कीस है ये दोस्तों, ये कीस है। बकरी आपको दूध इतना देगा आपके सोच से भी ज़्यादा दोस्तों। ये देखें दोस्तों, दांत गुटका खा रही है दोस्तों, दांतों में 6 है दोस्तों। ये बच्चा दिखा आगे चले। रेट दोस्तों एक ही होगा 45,000। किसी दोस्त को चाहिए 45,000 में बच्चे के साथ बकरी है, ताज़ी सुई है, यकीन वाली है। और अभी जाके जो मंगाएगा दोस्तों, ये कीस है ये आप मज़े से खाएं। ये देखें तो सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। घुमाए इधर, बच्चा उस साइड पर रखें। ये देखें दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, बच्चा आगे रख ले। सिर्फ और सिर्फ बहुत माशाल्लाह मोटे थन की बकरी है दोस्तों। 45,000 में बिल्कुल वारे वाली बकरी है। और पहली बात है ये आपको दूध अच्छा देगी दोस्तों। ये मेरी ज़बान आपसे, इंशाल्लाह ये अल्लाह के हुक्म से आपको दूध अच्छा देगी। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों। ये टापरी में भी शुमार है बकरी है यहाँ। ये अल्लाह के हुक्म से दूध ऐसा देगा ना, आपका तबीयत खुश हो जाएगा। ये बकरी अख्तर भाई ने हमें कौन सा दिया है। 45,000 में वारे वाला बकरी भी है और बकरी दूध में भी अच्छा निकलेगा। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। ये देखें दोस्तों, ये देखें जी दोस्तों। तो एक मेरे पास आज टापरी बकरी आई है, चीना टेडी माशाल्लाह। देखें दोस्तों, चीना मक्खी प्रिंट में देखें दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे। चड्डा कंप्लीट आ गया है तकरीबन। अब तक 10 दिन की कहानी है। रेट भी आज सुनोगे हैरान हो जाओगे। कलर भी देखो और वज़न भी देखो पेट का माशाल्लाह। रेट भी देखो दोस्तों, रेट एक ही होगा, कमी पेश नहीं। 35,000। 35,000 में ये माशाल्लाह गब्बन बकरी आपको तैयारी वाली मिल रही है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में गब्बन। जो हमें चीज़ अच्छी मिलती है दोस्तों, हम भी वो सही देते हैं। चड्डा देखें दोस्तों, 10-15 दिन में बच्चे देने वाली बकरी है दोस्तों। दांत खोले ज़रा, ये देखें तो दांत में दोस्तों पूरी हो गई है। हो सकता है एक दांत ये ऐसे लड़ते हुए गिरा हो, मगर मैं आपको फिर भी पूरी बता के दे रहा हूँ, क्योंकि है पूरी नहीं मगर मैं आपको पूरी बता के दे रहा हूँ। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए। बहुत प्यारी बकरी है। 2 बच्चे अगर आ गए अपने कलर में तो पैसे आपके वसूल है। सिर्फ और सिर्फ 35,000 दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में बकरी माशाल्लाह। कलर देखें, जिस्म देखें। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। इधर बगैर माशाल्लाह माशाल्लाह। कलर खाली बकरी का देखें दोस्तों, वज़न देखें माकर बकरी का माशाल्लाह। वज़न देखें खाली, जाने दे दोस्तों। तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो अभी मेरे पास 2 अबलग पट्ठें आई है माशाल्लाह, 2 दांत। ये वाली पट जो सामने खड़ी है ये बिल्कुल तैयारी पे। इसका कलर तो देखें, इसकी खूबसूरती, चेहरा, छोटे चेहरे वाली दोनों। अच्छा दोस्तों, ये भी देखें माशाल्लाह, ये भी 2 दांत है। अच्छा, इसमें दूसरी बात ये है कि ये तैयारी पे और परली वाली खाली है। अगर आपको कुर्बानी करनी हो, एक शौक के लिए रख लो, एक कुर्बानी के लिए रख लो। दोनों का रेट एक ही है। किसी दोस्त को चाहिए, रेट दोनों का एक ही होगा। अलग से वैसे ये कम थोड़ा ज़्यादा होगा, ये वाली ज़्यादा होगी, ये वाली कम होगी। ये देखें दोस्तों, ये देखें, ये पहले नंबर वाली गब्बन तैयारी पे तकरीबन 20 दिन निकालेगी बच्चे देने में। और ये 45,000 रुपये की है। परली वाली 40,000 रुपये की है। दोनों पड़ेगी 85,000 में दोस्तों। दोनों 85,000 में लेगा। और एक रख लो आप कुर्बानी के लिए, एक रख लो शौक के लिए, जैसे आपकी मर्जी। तो ये दोनों दो दांत है। ये वाली 45,000 रुपये की, परली वाली 40,000 में। चेहरा देखें माशाल्लाह फुल अबलक में। अगर बच्चे निकालेगी तो इंशाल्लाह आप वाकई बोलोगे अख्तर भाई ने हमें कोई सोना दिया है, सोना। ज़रा दांत खोल के दिखाओ दोस्तों को, ज़रा इधर ले, इधर घुमा के। ये देखें दोस्तों, दोनों 2 दांत। इधर दांत देखें दोनों 2 दांत माशाल्लाह। चेहरा खाली देखें दोस्तों, वो तो चड्डे पे आ गई दोस्तों। 20 दिन लेगी बच्चे देने में। इसका तो चड्डा कंप्लीट आ गया दोस्तों। ये देखें दोस्तों, और ये वाली खाली है। ये आप कुर्बानी के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, ले सकते हो। और ये वाली आप शौक के लिए रख सकते हो दोस्तों। दोनों काम आप रखते हो। अगर दोनों आप रख रहे हो पालने के लिए तो फिर भी अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि एक बकरा आप ले लो, आपका रेवड़ अपना हो जाएगा दोस्तों। अब इधर बगाओ, जाने दो माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये देखें खूबसूरती, खाली चेक करें दोस्तों, खूबसूरती का पैसा है। ये देखें दोस्तों, ये देखें खूबसूरती, खाली देखें माशाल्लाह।
ये देखिए दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 85,000 में दोनों। एक कुर्बानी के लिए ले लो, एक शौक के लिए ले लो। अगर दोनों शौक के लिए रहते तो फिर भी अच्छी है दोनों। दोस्तों दोनों लाजवाब पट है दोस्तों, नसीब वाले लेंगे दोस्तों। दोनों का जवाब नहीं है दोस्तों। ये वाली 45, ये वाली 40। अगर दोनों इकट्ठे लोगे तो 85,000। किराया अलग से लगेगा। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता करें जी दोस्तों। तो आज मेरे पास 2 कामोरी बच्चे आए हैं, 1 नंबर क्वालिटी की, वो भी नर मादा जोड़ा माशाल्लाह। परला वाला नर है, ओरली वाली मादी है माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों ये वाला नर है, देखें कान देखें, खूबसूरती देखें। ये वाला नर है, दोनों जोड़ा है नर मादी। रेट एक ही होगा, कमी पेशी 1000 रुपये की भी नहीं होगी दोस्तों। दोनों का 65,000, दोनों का 65। पहले नंबर वाला नर है, ये देखें दोस्तों, परली वाली मादी है। दोनों जोड़ा है। इधर भगा, इधर दोनों ढर रहे हैं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये वाली मादी है दोस्तों, ये वाली मादी है, ये वाला नर है दोस्तों। कान देखें, पट्टियां देखें कानों की। दोनों का 65,000 दोस्तों। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। किराया भाड़ा अलग से लगेगा दोस्तों। दोनों का 65,000 दोस्तों, दोनों का 65 माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, वजन देखें, खूबसूरती देखें माशाल्लाह बच्चे की। इसको इधर छोड़ छोड़ छोड़। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरती खाली चेक करें दोस्तों। दोनों का 65,000 है। ज़रा कान दिखाएं, ज़रा बच्चों को ज़रा बाहर निकाल ले। ये देखें दोस्तों, कान देखें माशाल्लाह। इनको पानी की जगह पे आप एक टाइम को दूध पिला देना, इंशाल्लाह फिर देखना अख्तर भाई ने आप लोगों को क्या दिया है दोस्तों। सिर्फ पानी की जगह पे इन लोगों को आप सिर्फ जैसे आप पानी का टाइम हो जाता है, जानवर को पानी देते उस टाइम पे आप इनको दूध पिला देना, तो इंशाल्लाह वाकई बोलोगे अख्तर भाई की बातें कोई समझ में आई है। ये देखें दोस्तों, अभी तो बच्चे हैं माशाल्लाह जी दोस्तों। तो मेरे पास जोड़ी पट्ठों की आई है माशाल्लाह। दोनों मादी फीमेल पट्ठे, ज़रा देखें। जोड़ा दूंगा अलग से, ये महंगा पड़ेगा। दोनों आपको थोड़ा बराबर पड़ेंगी। ये दोनों पट्ठे देखें दोस्तों, दोनों फीमेल है माशाल्लाह। दोनों 65,000 रुपये की पड़ेगी। अलग से लोगे तो दोस्तों ये आपको 35,000 रुपये की पड़ेगी, एक ही रेट। अबलग वाली जो ये और ये वाली थी, दोनों 65,000 रुपये के। किसी दोस्त को चाहिए, दोनों 65,000 रुपये की, एक परली वाली 35,000 रुपये की। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। 0 साइज में टेडी आई है मेरे पास। इनका कोई पता भी नहीं है दोस्तों, ये लगी हुई भी हो सकती है, क्योंकि इनके साथ ब्रीडर भी था। इनकी माँ भी मेरे पास है, वो भी, इनकी भी वीडियो आपको भेजा दी। पहले के बच्चे हैं, उसके बाद दोबारा वो तैयारी भी आ गई है। तो ये ब्रीडर के साथ ही दोस्तों मैंने लिया, तो ब्रीडर भी गुलाबी इनके साथ था। किसी दोस्त को चाहिए, ये 35,000 रुपये की है। दोनों लोग 65,000, रेट एक ही है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरती खाली चेक करें दोस्तों, कान चेक करें, खूबसूरती चेक करें। इसको उठाएं, ले आए इसको। यार तुम पहले पकड़ा घुटा रहे थे। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 35,000। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। परली वाली 35,000, ओरली वाली 30,000। 65,000 रुपये की जोड़ी है। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता करें। जाने दे, जाने दे जी दोस्तों। तो अभी जो पट्ठे जो मैंने दिखाई है, इनकी ये माँ है, मगर ये खुद भी तैयारी पे दोस्तों। कलर देखें माशाल्लाह, इसका अबलग प्रिंट में कलर, बहुत ही लाजवाब कलर दोस्तों। ये 45,000 रुपये की है। दांतों में 6, दूसरे ब्यांत में। बिल्कुल तैयारी पे 20-25 दिन लेगी बच्चे देने में, बिल्कुल तैयारी पे। रेट एक ही 45,000। किसी दोस्त को चाहिए, कलर खाली चेक करें दोस्तों। बकरी का पेट का वजन देखें माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 45,000। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। दांतों में 6 है माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, खाली कलर चेक करें। बिल्कुल तैयारी 25 दिन लेगी, ज़्यादा 30 दिन लगा दो आप, 1 महीना लगा लो, मगर सिर्फ और सिर्फ 45,000। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता कर सकते। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, वो भी दिखा देता हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों आइए देखते हैं दोस्तों और क्या जी दोस्तों। तो माशाल्लाह मेरे पास 2 कामोरी बच्चे आए हैं, दोनों VIP नर। कान देखें माशाल्लाह। दोनों बच्चों को खोले, खुला छोड़े बच्चों को। हट जाओ। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोनों VIP बच्चे नर। ये अबलग प्रिंट में आया हुआ है, ये नासी कलर में आया हुआ है। हटो जाने दो, इधर उधर जाने दो। माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, दोनों के 30,000 रुपये होंगे। 15,000 दोनों के दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता। इनकी माँ दोस्तों नहीं, अलग से मैंने लाए थे मंडी से। किसी दोस्त को चाहिए, मालिक बोलता इनकी माँ मर गई थी। 15,000 है। दोनों का 30,000। किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों 30,000 में। दोनों लंबे कानों वाले बच्चे। इधर आगे जाए। दोनों नर बच्चे हैं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह।
1 महीना सही संभालें दोस्तों इंशाल्लाह। जिसके पास बकरी हो वो रब्ता करें, और जो पाल सकता है ऐसे खुला दूध। अक्सर बड़े लोग क्या करते हैं, डब्बे वाला दूध पिलाते हैं बच्चों को। डब्बे वाला नहीं होता है, वो खाली इंसान के बच्चों को पिलाएं, मगर जानवरों के बच्चों को नहीं पिलाएं दोस्तों। ये देखें, खुला दूध पिलाएं जो भैंस का मिलता है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 15-15 हज़ार किसी दोस्त को चाहिए, रब्ता करें जी दोस्तों। देखें देखें माशाल्लाह, आज मेरे पास एक पठ आई है। मालिक ने बोला ये 3 महीने की गबन है, मगर चड्डे पे तो आ रही है दोस्तों माशाल्लाह, क्योंकि इसका पिछवाड़ा भी बता रहा है और चड्डा भी बता रहा है। बकरी चड्डे पे आना शुरू हो गई है। तो दोस्तों इसका रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। काफ़ी दोस्त बोलेंगे कुछ हज़ार तो कम कर लो, मगर नहीं। तो दोस्तों इसका सिर्फ और सिर्फ 35 हज़ार किसी दोस्त को चाहिए, कम 1 रुपया भी नहीं होगा। 1000 का लोड भी बोलोगे कम नहीं होगा 35 हज़ार में। और अगर ये आ गई तैयारी पे तो दोस्तों ये लाखों रुपए की चीज़ है। मैं आपको दावे से कहता हूँ लाखों रुपए की चीज़ अगर ये आ गई तैयारी पे, समझे। सिर्फ और सिर्फ 35 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए जाने दे दो। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए इधर घुमाएं। ये आपको गोश्त के भाव में नस्ल वाली चीज़ मिल रही है। गोश्त के भाव में दोस्तों, गोश्त के भाव में नस्ली चीज़ मिल रही है आपको, सिर्फ और सिर्फ 35 हज़ार। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, वो भी दिखा देता हूँ जी दोस्तों। खस्सी बकरा मेरे पास 2 दांत का है, किसी दोस्त को चाहिए कुर्बानी के लिए। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई बकरा को 1-2 हमें चाहिए। तो ये दोस्तों ये एक ही रेट होगा 38 हज़ार रुपये का। 38 हज़ार रुपये का होगा, किसी दोस्त को चाहिए। 2 दांत खस्सी बकरा है। दांत खोल के दिखा दोस्तों को ज़रा। 38 हज़ार रुपये, ना 45 ना 42, 38 हज़ार। एक ही रेट है, किसी दोस्त को चाहिए 38 हज़ार में। जल्द से जल्द रब्ता करें। खस्सी बकरा है। एक और बकरा भी वो भी दिखा देता हूँ दोस्तों, आइए। ये देखिए दोस्तों जी दोस्तों, एक खस्सी बकरा मेरे पास दूसरा भी है, डबल हड्डी में माशाल्लाह। देखें जिस्म देखें, खाली हड्डी नज़र इंशाल्लाह नहीं आएगा दोस्तों। खस्सी बकरा है, ये दांतों में मेरे ख्याल से 4 है। और रेट इसका होगा एक ही रेट 40 हज़ार रुपये। गोश्त के भाव में आपको बकरे मिल रहे हैं दोस्तों, ये गोश्त के भाव में अल्लाह के हुक्म से सिर्फ और सिर्फ 40 हज़ार में किसी दोस्त को। ये साइड वो साइड घूमे ज़रा, आई साइड घूमे, जाने दे इधर। सिर्फ और सिर्फ 40 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, वो भी दिखा देता हूँ दोस्तों। एक ये बकरा मेरे पास खड़ा है 2025 के लिए, किसी को चाहिए। घरोली बकरा है माशाल्लाह, डबल हड्डी में। बकरे का जवाब नहीं है दोस्तों। रेट एक ही होगा 30 हज़ार, किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। बिगर सिंह का बच्चा है माशाल्लाह, डबल हड्डी में। अभी सही इसका हड्डी नज़र नहीं आ रहा है, तो दोस्तों आगे आप सोचो क्या बनेगा इंशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 30 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। घर का पला हुआ बच्चा आगे ले जाए माशाल्लाह माशाल्लाह। बगा आगे बगा, किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 30 हज़ार। दोस्तों देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई हो बकरी लाओ जो बिगर बच्चे वाली हो, खाली दूध देवे। तो आज एक मेरे पास बकरी आई है जिसमें दूध इंशाल्लाह लाखों रुपए वाली बकरी में भी इतना दूध नहीं होगा जितना ये बिगर बच्चे वाली में दूध होगा। मालिक ने बोला एक टाइम का 1.5 किलो दूध देता है, मगर मैंने देखा तो माशाल्लाह किलो है इसमें दोस्तों। 1 किलो टाइम का है माशाल्लाह दोस्तों। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी, 30 हज़ार रुपये होगा। 30 हज़ार में ये बकरी दूध वाली गारंटी वाली चीज़ आपको दे रहा हूँ। 30 हज़ार रुपये में कहीं भी नहीं मिलेगी, कहीं भी नहीं मिलेगी दोस्तों। 30 हज़ार में आप लोग को ये बकरी दूध वाली माशाल्लाह। दाना देखो ज़रा, चेक करो, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 30 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए। इसके वाइट थनों में माशाल्लाह देखें, थन देखें। ये मेरे पास क्या आ रही है जी दोस्तों। आज एक मेरे पास काला बच्चा आया है 2025 के लिए। बहुत ही लाजवाब खूबसूरत बकरा आया है मेरे पास 2025 के लिए। आप इसको लिए रखें और इंशाल्लाह इसको तैयार करें। ये देखें दोस्तों, खूबसूरती खाली चेक करें। एक बाल भी ब्लैक नहीं और वाइट नहीं है। ये देखें सारा ब्लैक ही ब्लैक है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें खूबसूरती देखें बकरे की माशाल्लाह। रेट दोस्तों एक ही होगा 30 हज़ार रुपये का। 30 हज़ार रुपये का होगा, किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए वे रब्ता करें। अगर ब्रीडिंग के लिए भी रख सकते हो आप लोग इसको, और पालने के लिए भी ले सकते हो उसको, जैसे शौक के लिए, ब्रीडिंग के लिए और कुर्बानी के लिए भी रख सकते हो। अच्छा दूसरी बात यह है कि छोटा इसमें ज़रा पकड़े ज़रा दिखा दो दोस्तों ज़रा। ये देखें दोस्तों, एक तरफ से ये है हल्का सा, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मगर बताना फ़र्ज है, कोई ऐब नुक्स नहीं है। ये खाल के ऊपर है, ये हल्का सा है, देखें ये कुछ भी नहीं है, मगर बताना मेरा फ़र्ज़ पड़ रहा है। काफ़ी दोस्त बोलते हैं मगर अख्तर गोट फार्म छोटा बड़ा नुक्स आप लोगों को बताएगा। अल्हम्दुलिल्लाह अपना ईमान नहीं ख़राब करूँगा, बोलने वालों को बोलने दो, मैं चीज़ अपना दिखाऊँगा। ये देखें दोस्तों
नुक्स बताऊंगा। ये मेरा ज़बान आप लोगों से कभी भी इंशाल्लाह फराडगिरी वाला काम नहीं होगा। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 30,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो भी दिखाते हैं। जाने इधर।